हेलो गाइस, कैसे हैं? आई होप कि आप अच्छे होंगे। तो गाइस आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। जैसा कि गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे पास यहाँ पे एक रेडमी नोट 10 प्रो फ़ोन रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। फिलहाल ये मोबाइल बिल्कुल ऑन कंडीशन में है। तो चलिए इसकी जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी जो प्रॉब्लम है वो क्या है। देखिए, साउंड में जाने के बाद गाइज अगर मैं आपको यहाँ पर साउंड सुनाने की कोशिश कर रहा हूँ, देखिए सुनिए। यहाँ पे गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी इसमें साउंड की जो आवाज़ है वो नहीं आ रही। मतलब साउंड बिल्कुल यहाँ पे इसका म्यूट हो चुका है। यहाँ पे कॉलिंग के टाइम पे भी इसको साउंड नहीं आ रहा है और यहाँ पे इसका जो रिंगर वगैरह वो भी यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। और कस्टमर का ये कहना है कि पहले इसके अंदर सिस्टम UI इज़ नॉट रिस्पॉन्डिंग का एरर आया था और उसके बाद फ़ोन बंद हो गया। जब इसके अंदर फ्लैशिंग कराया, फ्लैशिंग कराने के बाद फ़ोन ऑन तो हो गया लेकिन इसके अंदर साउंड नहीं आया। ठीक है, अब ये जो मॉडल है इसके अंदर गाइज ये जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। और ये जो प्रॉब्लम इसके अंदर आ रही है ना साउंड की, इसके अंदर डायरेक्ट CPU से आती है। सिस्टम UI इज़ नॉट रिस्पॉन्डिंग का जो एरर आ रहा है ना, इसका मतलब है कि CPU और eMMC का अच्छे से कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा है और उसकी वजह से इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है। तो डायरेक्ट गाइज हम इसका CPU रिवॉल्व करेंगे और उसके बाद देखते हैं कि इसके अंदर जो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है वो सोल्व होगी या फिर नहीं होगी। और सिस्टम UI इज़ नॉट रिस्पॉन्डिंग का जो एरर आ रहा था वो सोल्व होगा या फिर नहीं होगा। ठीक है, फिलहाल ये एरर तो हमें दिखाई नहीं दिया लेकिन इसके अंदर साउंड नहीं आ रहा। तो चलिए फटाफट से गाइज इसका जो पतरा वगैरह उसको मैं कट कर ले रहा हूँ। पतरा गाइज मैं उतना ही कट करूँगा जितनी दूर में हमें CPU निकालना है। ठीक है, पूरा पतरा मैं इसके अंदर से नहीं निकालूंगा। अब गाइज हम इसका जो CPU उसको रिवॉल्व करेंगे और रिवॉल्व करने के बाद गाइज हम देखेंगे कि इसके अंदर ये जो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है ये सोल्व होगी या फिर नहीं होगी। देखिए गाइज, मेरा जो एक्सपीरियंस है, मेरा जो नॉलेज है उसके हिसाब से गाइज मैं इसके अंदर इसका जो CPU वो रिवॉल्व कर रहा हूँ। ठीक है, जो कस्टमर ने मुझे इसकी कंडीशन बताई उसके हिसाब से गाइज मैं इस पे काम कर रहा हूँ। तो चलिए कैमरे पे मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका CPU आपको कैसे निकालना है, कैसे इस पे आपको वर्क करना है। ठीक है, अब गाइज हाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका CPU है। अभी गाइज इस CPU ये वैसे तो ये ब्लैक पेस्टेड है लेकिन CPU के अगल बगल में यहाँ पे इसमें कोई भी पेस्ट नहीं लगा हुआ है। तो डायरेक्ट गाइज हम इसका CPU निकालेंगे। CPU निकालने के टाइम गाइज मैं इसका SMD यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि 857 DW प्लस हीट मैंने रखा हुआ 350 और एयर मैंने यहाँ पे 2 पे करके रखा हुआ। उसके बाद मैं CPU निकाल रहा हूँ। अब गाइज जब आप इस पर हीट करेंगे तो SMD को एक जगह पे आप कभी भी नहीं रखेंगे। ठीक है, SMD को आपको मूव करते रहना है और जब आपको लगे कि आपका जो CPU है वो मेल्ट होने लगा है, साइड का जो ग्राउंड पे लगा PPD पेस्ट है वो जब मेल्ट होने लगे तो उस टाइम पे गाइज आपको CPU के नीचे स्क्रैपर डालना है। ठीक है, अगर आप पहले डाल देंगे और आपका CPU अच्छे से मेल्ट नहीं होगा तो नीचे के जो पैड है वो डैमेज हो सकते हैं। इसलिए गाइज आपको थोड़ा ध्यान देना है। देखिए गाइज हमने इसका जो CPU उसको निकाल लिया है, एक भी जो प्रिंट है वो डैमेज नहीं हुआ है। अब गाइज हमें इसका जो पैड है नीचे का इसको क्लीन करना है। तो इसको क्लीन करने के लिए गाइज पहले हम यहाँ पे फ्लेक्स डालेंगे। फ्लेक्स डालने के बाद ये जो बॉल है इनको आयरन से गाइज हम रीसोल्ड करेंगे। ठीक है, रीसोल्ड करने से क्या होगा, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 183 हो जाएगा क्योंकि हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं PPD, वो 183 है तो 183 इसका मेल्टिंग पॉइंट हो जाएगा। और उसकी वजह से गाइज जब हम डीसोल्डर वायर से इसको क्लीन करेंगे ना तो फिर गाइज हमें काफ़ी आसानी से हम इसको क्लीन कर लेंगे। ठीक है, प्रिंट वगैरह हैं वो डैमेज होने के जो चांस है वो काफ़ी कम हो जाएंगे। इसलिए गाइज मैं इसका ये जो पैड है इनको रीसोल्ड किया हूँ आयरन से। ठीक है, अभी आप देख रहे हैं एक्स्ट्रा जो यहाँ पे PPD लगा उसको मैंने यहाँ पे निकाल दिया। अब गाइज हम यहाँ पे इसका ये जो पैड है इसको गाइज डीसोल्डर वायर की मदद से अच्छे से क्लीन करेंगे। यहाँ पे लगा जो ब्लैक पेस्टेड है उसको भी, जो ग्लू लगा हुआ है उसको भी अच्छे से क्लीन करेंगे और उसके बाद CPU को क्लीन करेंगे और फिर CPU को रिवॉल्व करके फिक्स करेंगे। ठीक है, तो आप वीडियो के साथ बने रहिए, कुछ ना कुछ इस वीडियो से गाइज आपको सीखने को मिलेगा। ठीक है, तो गाइज एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जब भी आप डीसोल्डर वायर का यहाँ पे यूज़ करें तो अच्छा डीसोल्डर वायर आपके पास होना चाहिए और अच्छा आपके पास यहाँ पे एक आयरन होना चाहिए। आयरन गाइज ज़्यादा महंगा लेने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल वाला जो आयरन आता है उसकी मदद से भी आप कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ वीडियो के अंदर। यहाँ पे गाइज मैंने जो आयरन यूज़ किया है ये 400-500 रुपये का ही आयरन है, ज़्यादा महंगा आयरन नहीं है। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि आप आयरन कौन सा यूज़ कर रहे हो, तो गाइज मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा महंगा नहीं है, 400-500 का ही है। ठीक है, आप गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसको क्लीन कर लिया लेकिन आप कॉर्नर पे देखेंगे काफ़ी सारा यहाँ पे ग्लू लगा हुआ है। तो इसको मैं अच्छे से यहाँ पे क्लीन कर रहे हूँ। देखिए गाइज जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, आपको धीरे धीरे करके काम करना है। जल्दबाजी करेंगे थोड़ी सी देर के लिए, अगर आप जल्दबाजी कर देंगे और कुछ मिस्टेक होगी ना तो फिर पूरा फ़ोन बिगड़ जाएगा। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आप यहाँ पे देखेंगे मैं जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ, बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल आराम से गाइज मैं यहाँ पे इसका जो ग्लू वगैरह है उसको क्लीन कर रहा हूँ और इसकी जो पैड है उसको क्लीन कर रहा हूँ। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर ज़रा सा भी जल्दबाजी आपने किया तो फिर गाइज आपका काम बनने की जगह और बिगड़ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे इसका जो ग्लू है उसको निकाल लेना है। ग्लू निकालने के बाद गाइज फिर से आपको यहाँ पे फ्लेक्स डालना है और फिर से आपको डीसोल्डर वायर की मदद से गाइज इसको अच्छे से क्लीन करना है। ठीक है, क्लीन करने के बाद गाइज हम CPU को क्लीन करेंगे।
अब देखिए गाइस यहाँ पे मैं इसके अंदर एक बार फिर से फ्लेक्स डाल दिया हूँ। अभी फ्लेक्स डालने के बाद फिर से अपन यहाँ पे डी सोल्डर वायर से यहाँ पे क्लीन करेंगे। डी सोल्डर वायर जब भी आप यहाँ पे यूज़ करें तो डी सोल्डर वायर को कभी भी खींचना नहीं, एक बात का ध्यान रखना है, कभी भी खींचना नहीं है। देखिए डी सोल्डर वायर का यूज़ कर रहा हूँ, मैंने आयरन इसके ऊपर रख दिया। अभी डी सोल्डर वायर को मैंने सिर्फ यहाँ पे रखा है, ठीक है। आयरन के मदद से मैं डी सोल्डर वायर को चला रहा हूँ, ठीक है। काफ़ी सारे जो लोग हैं ना, काफ़ी सारे जो टेक्नीशियन भाई हैं, वो डी सोल्डर वायर को खींचने लगते हैं, आयरन ऊपर रख देते हैं, थोड़ा प्रेशर डालते हैं और फिर खींचने लगते हैं। तो ऐसा नहीं करना, आपको डी सोल्डर वायर को नहीं चलाना, आपको डी सोल्डर वायर की मदद से मतलब आयरन से आपको डी सोल्डर वायर को चलाना है, ठीक है। आयरन को आपको डी सोल्डर जो वायर है उसको चलाना है। मतलब आप डी सोल्डर वायर को रखेंगे, उसके ऊपर आयरन रखेंगे, डी सोल्डर वायर को बिल्कुल भी आप हिलाएंगे नहीं, सिर्फ आयरन को आप यहाँ पे इधर उधर मूव करेंगे। तो इस तरीके से आपको क्लीन करना है। डी सोल्डर वायर को खींचेंगे और बाई मिस्टेक अगर नीचे वो चिपक गया पैड पे, तो फिर गाइज पैड ही निकल जाएगा पूरा, तो फिर काम बनने की जगह और ज़्यादा बिगड़ जाएगा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है। हालांकि आईसी रिबोलिंग पे आईसी कैसे निकालें, कैसे रिबोल करें, कैसे फिक्स करें, किन किन बातों का ध्यान रखें, कौन सा फ्लेक्स यूज़ करें, कौन सा पीपीडी यूज़ करें, इस पर मैंने अलग से वीडियो बना के रखा हुआ है। वीडियो की लिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर वो वीडियो आपको मिल जाएगा। तो उस वीडियो को देख के आप अपनी जो नॉलेज है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। हालांकि मैंने ऑलमोस्ट जो फॉल्ट हैं उनके ऊपर अच्छे अच्छे वीडियो बना के रखे हैं। आपने अभी तक नहीं देखे तो चैनल की वीडियो लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको एक से एक बढ़ के जो वीडियोज़ है वो मिलेगा। तो उन वीडियो को देख के आप अपना जो नॉलेज है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो फाइनली गाइज हमारा जो पैड है वो अच्छे से क्लीन हमने कर दिया है। अभी गाइज हम इसका जो CPU है उसको क्लीन करेंगे। अब देखिए गाइज, इसको मैंने यहाँ पे PCB होल्डर के अंदर CPU को लगा लिया है, लेकिन मैंने इसको थोड़ा लूज़ रखा है, आपको भी ऐसे लूज़ रखना है। अब गाइज मैं इसका जो ब्लैक यहाँ पे ग्लू लगा हुआ है उसको कट कर रहा हूँ। ग्लू कट करने के टाइम गाइज मैं SMD का जो टेम्परेचर है, जो हीट है, वो मैंने 350 करके रखा हुआ है, एयर मैंने 2 पे करके रखा हुआ है। और उसके बाद हल्का हल्का मैं हीट देने के बाद यहाँ पे इसको क्लीन कर रहा हूँ। अब एक बात का आपको ध्यान देना है कि जब भी आप SMD का यूज़ करें तो गाइज एक बार आपको SMD को थोड़ा हीट देना है, हटा लेना, हीट देना है, हटा लेना। जैसा कि मैं आपको यहाँ पे वीडियो में दिखा रहा हूँ, हीट देना है, हटा लेना, हीट देना है, हटा लेना। अगर एक जगह पे ज़्यादा देर के लिए आप हीट दे देंगे तो फिर गाइज हो सकता है CPU आपका डैमेज हो जाए। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। फाइनली गाइज हमने इसका जो ग्लू लगा हुआ है उसको तो यहाँ पे कट कर दिया, देखिए। और PCB होल्डर या फिर IC होल्डर के अंदर जब भी आप किसी भी IC को लगाएं तो वहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि IC आपकी गाइज यहाँ पे दबी नहीं होनी चाहिए, मतलब प्रेशर नहीं होना चाहिए IC पे। अगर आप IC को उसके अंदर फंसा देंगे, थोड़ा प्रेशर कर देंगे साइड से, और उसके बाद गाइज अगर आप यहाँ पे मतलब हीट मारेंगे तो गाइज IC मतलब बैंड हो सकती है और फिर मतलब आप समझ सकते हैं क्या होगा, ठीक है। तो अभी गाइज हम थोड़ा जो CPU है उसको थोड़ा क्लीन कर रहे हैं। कुछ ब्लैक जो बॉल है ना वो आपको नज़र आ रही होगी, तो उसका थोड़ा क्लीन कर ले रहे हैं। क्लीन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको जो CPU है उसको रिवॉल्व करना है और किन बातों का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए गाइज अभी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए ये हमारा CPU है, इसको हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है, ठीक है। क्लीन करने के बाद गाइज हम इसको रिवॉल्व करेंगे, ठीक है। रिवॉल्व करने के टाइम गाइज हम कुछ बातों का ध्यान रखेंगे, लेकिन उससे पहले गाइज हम यहाँ पे फ्लेक्स डालने के बाद एक बार रिसोल्ड करेंगे। ये जितनी भी पैड आपको दिखाई दे रहे हैं इनको रिसोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से आपको रिसोल्ड करना है। अब जब आप इसको रिसोल्ड करेंगे तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि यहाँ पे जो कुछ बॉल आपको यहाँ पे नीचे नज़र आ रही हैं थोड़ी ऊपर के ऊपर आ जाएंगी, ठीक है। इससे आपकी जो स्टेंसिल है वो इधर उधर नहीं खिसकेगी और CPU स्टेंसिल के अंदर अच्छे से फिक्स हो जाएगा। इसलिए गाइज मैं इसको थोड़ा मतलब अच्छे से रिसोल्ड कर रहा हूँ। तो आपको भी ऐसा ही करना है जैसा मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखा रहा हूँ। इस बात का गाइज आपको ख़ास तौर पे ध्यान रखना है। देखिए अभी अपन इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे और क्लीन करने के बाद हम इसको रिवॉल्व कर देंगे। फिर देखना गाइज, फिर देखते हैं कि इसके अंदर साउंड की जो प्रॉब्लम आ रही है और जो सिस्टम एरर आ रहा है वो सोल्व हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। तो चलिए थोड़ा इसको अच्छे से क्लीन करते हैं और क्लीन करने के बाद गाइज मैं आपको दिखाता हूँ इसको रिवॉल्व करने की प्रोसेसिंग। तो गाइज आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो कम से कम यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, नया नया जो नॉलेज है वो आपको मिलता रहे, आपकी जो नॉलेज है वो इंक्रीज़ होती रहे। इसलिए गाइज मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ। अब आपकी मर्जी, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ अगर नहीं करना चाहें सब्सक्राइबर तो मत करिए। क्या जाता है, ऐसा तो है नहीं कि आप सब्सक्राइब कर देंगे तो आपका कोई पैसा लग रहा है, पैसा कट रहा है, नॉलेज ही मिल रही है, फ्री में आपको मैं नॉलेज दे रहा हूँ। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि जो नॉलेज आपको मेरे चैनल से मिलेगी वो आपको यूट्यूब पे कहीं पर भी नहीं मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। बाकी आपकी मर्ज़ी है।
तो देखिए गाइज कुछ यहाँ पे हल्का हल्का जो ग्लू है वो सीपीयू के ऊपर लगा हुआ है, तो थोड़ा इसको क्लीन कर ले लें ताकि रिवॉल्विंग में ये प्रॉब्लम ना करे। इसलिए मैं यहाँ पे देखिए इसके बीच में जो ग्लू लगा हुआ है उसको हल्के हाथ से क्लीन कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्लीन करने के बाद अपन इसको रिवॉल्व करेंगे। देखिए गाइज थोड़ा हल्का ग्लू लगा हुआ है लेकिन चलेगा, ये कोई ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा अगर रहता है तो उसको आपको क्लीन करना होता है। तो चलिए इसको रिवॉल्व करते हैं। अभी गाइज मैंने इसका नीचे जो टिश्यू पेपर है उसको यहाँ पे लगा लिया है। अब गाइज इस पर मैंने आईसी रिबॉलिंग पे परफेक्ट एक वीडियो बनाया हुआ जिसमें मैंने टोटली जानकारी दी है हुआ है। तो उस वीडियो को नहीं देखा तो वीडियो की लिस्ट में जाके उस वीडियो को आप देखना। उस वीडियो से गाइज आपको काफ़ी बेनिफिट देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टेंसिल को मैच करते हैं और फिर गाइज हम इसको रिवॉल्व करते हैं। देखिए गाइज स्टेंसिल को मैच करने के बाद आपको हल्का ड्राई पीपीडी लेना है। ड्राई पीपीडी को आपको यहाँ पे इस तरीके से अप्लाई कर देना है। अप्लाई करते टाइम ध्यान रखना है ज़्यादा आपको प्रेशर नहीं डालना। अगर ज़्यादा आप यहाँ पे प्रेशर वगैरह डाल देंगे तो फिर गाइज आपका जो मतलब सीपीयू है ये अच्छे से रिवॉल्व नहीं हो पाएगा। ज़्यादा पीपीडी अंदर चला गया तो आपस में बॉल हैं वो टच हो जाएंगे, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अभी गाइज मैं इसको हीट कर रहा हूँ। हीट करने के टाइम गाइज मैंने इसकी हीट 280 पे रखा हुआ है और एयर मैंने बिल्कुल 0 करके रखा हुआ है और उस टेम्परेचर और एयर के ऊपर मैंने इसको रिवॉल्व किया है। तो इस बात का भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है। देखिए गाइज अभी हमारा यहाँ पे सीपीयू तो रिवॉल्व हो गया है लेकिन कुछ बॉल नीचे चिपकी नहीं हुई है, ठीक है। मतलब जो ब्लैक बॉल थी वो नीचे टच नहीं हुई है। तो इसके लिए गाइज हम यहाँ पे थोड़ा एक हल्का सा ट्रिक करेंगे। इसके लिए गाइज अपन एक बार तो इसको कट कर लेंगे ऊपर से। देखिए मैं इस तरीके से कट कर रहा हूँ। देखिए इस तरीके से कट कर लेना है और जो बॉल नीचे रह गई हैं जो कट नहीं हुई हैं इसका मतलब कि वो बॉल छोटी है। तो एक बार फिर से आपको यहाँ पे जो पीपीडी पेस्ट है उसको अप्लाई करना है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे वीडियो में दिखा रहा हूँ। देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद थोड़ा क्लीन करना है और फिर से आपको इसको हीट करना है। और हीट करने के बाद गाइज फिर भी अगर कुछ बॉल यहाँ पे नीचे नहीं चिपकती हैं तो इनके ऊपर गाइज आप हम हल्का सा जो फ्लेक्स है उसको डालेंगे और हल्का सा फ्लेक्स डालने के बाद अपन हीट करेंगे। देखिए गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं सीपीयू परफेक्ट तरीके से हमारी रिबॉलिंग हो चुकी है। बॉल एक साइज में हमें यहाँ पे नज़र आ रही है। अभी गाइज हल्का फ्लेक्स मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ ताकि जो बॉल नीचे चिपकी नहीं है वो भी अपनी जगह पे अच्छे से फिक्स हो जाए। तो हल्का फ्लेक्स डालने के बाद फिर से अपन इसको हीट करेंगे। देखिए मैंने जैसे हीट किया अपनी अपनी जगह पे जो बॉल थी वो जाके फिक्स हो चुकी है। ये देखिए हल्का फ्लेक्स मैंने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अगर फ्लेक्स आपको उसी टाइम पे डालना है जब आपको लगे कि बॉल नीचे नहीं चिपकी हुई है, उस टाइम पे आपको यहाँ पे फ्लेक्स डालना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं सीपीयू हमारा परफेक्ट तरीके से गाइज यहाँ पे रिवॉल्व हो चुका है। हल्का अपन हीट करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा हीट किया। ये लो गाइज एक भी बॉल यहाँ पे मिस नहीं है और बिल्कुल परफेक्ट तरीके से एक साइज में जो बॉल हैं वो यहाँ पे रिवॉल्व हो चुकी हैं, जैसा कि आप यहाँ पे वीडियो में देख रहे हैं। अब गाइज हमें इस सीपीयू को बोर्ड के अंदर फिक्स करना है। तो फिक्स करने के टाइम आपको किन बातों का ध्यान रखना है तो इसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। तो वीडियो के साथ आप बने रहिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, काफ़ी मज़ेदार वीडियो होने वाला है गाइज और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो अभी गाइज हमारा रिवॉल्विंग का जो प्रोसेसिंग है वो कंप्लीट हो चुका है। अभी गाइज हमें सीपीयू है उसको बोर्ड के अंदर फिक्स करना है और फिक्स करने के बाद अपन देखेंगे। देखिए अच्छे से यहाँ भी फिक्स मतलब रिवॉल्व हो चुका है, इसमें कोई भी जो प्रॉब्लम वो देखने को नहीं मिल रही। तो चलिए फिर फिक्स करते हैं बोर्ड के अंदर इसको। ये हमारा बोर्ड है, इसके अंदर हमें सीपीयू को फिक्स करना है। सीपीयू को फिक्स करने से पहले गाइज हम हल्का से यहाँ पे जो फ्लेक्स है उसको अप्लाई करेंगे। देखिए फ्लेक्स को मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया। अप्लाई करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे सीपीयू का नॉस्केट पॉइंट मैच करना है और इसके जो कॉर्नर है उसको मैच करने के बाद आपको इसको इस तरीके से यहाँ पे फिक्स कर देना है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसको यहाँ पे फिक्स करने के बाद आपको इसको हीट करना है। हीट करने के टाइम यूज मैं जो टेम्परेचर मैंने जो रखा हुआ है, हीट मैंने रखा हुआ है वो 350 रखा हुआ है और एयर मैंने 2 पे करके रखा हुआ है। उसके बाद मैं इसको हीट कर रहा हूँ। अब गाइज जब आप इसको हीट करेंगे, जब आपको लगे कि आपकी जो आईसी है वो मतलब थोड़ा हीट हो चुकी है, मतलब नीचे की जो बॉल है वो मेल्ट हो चुकी है, थोड़ी आईसी मूव हुई है, मतलब खिसकी है आईसी, तो उस टाइम पे आपको हल्का सा जो फ्लेक्स है उसको भी डालना है, ठीक है। अभी आप देख सकते हैं साइड का जो ग्राउंड है वो भी अभी यहाँ पे मेल्ट नहीं हुआ है, अभी हुआ है, तो थोड़ा फ्लेक्स डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको फ्लेक्स डालना है और फाइनल आपको इसको एक बार टच भी करना है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से। देखिए फाइनल मैंने यहाँ पे टच किया। अभी हमारा जो सीपीयू है परफेक्ट तरीके से यहाँ पे फिक्स हो चुका है। तो चलिए फटाफट से गाइज हम इसको चेक करते हैं कि हमारा जो फ़ोन है वो ओके हुआ है या फिर नहीं हुआ। तो चलिए देखते हैं। देखिए गाइज ये हमारा यहाँ पे फ़ोन है और सीपीयू हमने यहाँ पे अच्छे से फिक्स कर दिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं।
ये देखिए परफेक्ट तरीके से रिबॉलिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए एक बार इसका जो साउंड है उसको देखते हैं कि साउंड इसमें आया है या फिर नहीं आया। अगर अभी भी नहीं आया तो फिर गाइज हमें अलग से कुछ ट्रेसिंग वगैरह करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा इसको। लेकिन मेरा जो एक्सपीरियंस जो बोलता है ना उसके हिसाब से मैं काम करता हूँ, और इसके हिसाब से गाइज मुझे लग रहा है कि इसकी जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो चुकी है। तो चलिए फटाफट से गाइज हम इसको ऑन कर ले रहे हैं। देखिए गाइज अभी हमारा जो फ़ोन है वो यहाँ पे ऑन हो चुका है। देखिए डब्बी इसके अंदर रिंगर का डब्बी लगा हुआ है, जो पहले लगा हुआ था वही इसमें अभी लगा हुआ है। तो चलिए फटाफट से गाइज हम इसको चेक कर ले रहे हैं। तो गाइज अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो कम से कम वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका जो नोटिफिकेशन है वो आपको कंटिन्यू मिलता रहे। देखिए हमारा जो फ़ोन है वो यहाँ पे बूटिंग करना स्टार्ट कर दिया है। और गाइज आप अपने नॉलेज को, आप अपने एक्सपीरियंस को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो वीडियो की लिस्ट में जाके गाइज आप हमारी वीडियो देखना। काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोज़ मैंने बना के रखे हुए हैं, काफ़ी अच्छा जो नॉलेज है वो आपको उन वीडियो से मिलेगा। तो उन वीडियो को एक बार आप ज़रूर देखना गाइज। तो चलिए साउंड को एक बार चेक करते हैं कि साउंड इसमें आया है या फिर नहीं आया। पहले रिंगर भी काम नहीं कर रहा था और माइक स्पीकर कुछ भी काम नहीं कर रहा था इसके अंदर। तो अभी देखते हैं रिंगर में आवाज़ आया है या फिर नहीं आया। देखिए अभी नहीं आया, थोड़ा रिंगर की डब्बी थोड़ा प्रॉब्लम करी है। तो चलिए मैं इसको दिखा देता हूँ आपको। फिर से सेटिंग में जाते हैं और फिर से साउंड वाला निकाल लेते हैं और उसके बाद देखते हैं। ये लो गाइस परफेक्ट तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। सो गाइस प्रॉब्लम यहाँ पे सोल्व हो चुकी है जैसा कि मैंने आपको दिखाया। तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन ऑन करो, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलता रहे और डेली का आपको नया नया जो नॉलेज है वो आपको मिलता रहे। इसलिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए गाइस।